यहाँ पर नदी है बेतवा, क्वारी, सिंधु, चंबल और जमुना। 5 नदियों के इस जगह पर संगम है। ये बहुत ही दर्शनीय स्थल है। ये 3 नदियाँ जैसे आ रही हैं। 3 नदियाँ बैक से आ रही हैं। ये 3 इधर से 3 आ रही हैं। 3 नदियाँ बैक से हैं, 2 नदियाँ फ्रंट से हैं। और इधर से ये पुल रहा और एक नदी इधर से आती हुई दिख रही है और दूर से और एक नदी यहाँ से आती हुई दिख रही है। सिद्धार्थ जी हैं, देखिए इलाहाबाद से आए नदियाँ घूमने, प्रयागराज से। ये फतेहपुर से आए। ये 2 आदमी, एक आदमी मुरादाबाद से आए हुए हैं कुछ दिन के और लिए ये हमीरपुर के हैं। दिख गया, पता चल गया हमीरपुर से आए। ये तो बेहतरीन दर्शन है यहाँ पे। ऐसे लोग जो ये 5 नदियाँ पूरी आनी चाहिए। पूरा वीडियो ये देखिए फोटोग्राफी चालू है यहाँ पे। जीतू सर मान नहीं रहे हैं, फोटोग्राफर बन गया है। एक खड़े होके पीछे पूरी नदी आनी चाहिए, खड़े होके। अरे मैं भी तुम्हें, मेरी भी तो आनी चाहिए वीडियो में। इतनी बनेंगे ये लोग। पकड़ो भाई, अरे पकड़ लो, मेरी भी तो आनी चाहिए। ये हमारे वीडियोग्राफर हैं और इनके ठीक पीछे 5 नदी का संगम होता हुआ ये इधर से 2 नदियाँ आ रही हैं, यमुना और चंबल। बाकी 3 इधर से जा रही हैं और ये हमारे वीडियोग्राफर के ठीक पीछे जो एक संगम स्थल जो बना है इनके ठीक पीछे है। 2 मिनट होते ही बंद कर देना। बहुत ही सुहावना मौसम, अभूतपूर्व दृश्य, एकदम अविश्वसनीय। और ये मंदिर भी तो है, मंदिर के लो। इसके साथ ही इसके किनारे पे बना हुआ एक मंदिर जिसकी एक बहुत ही रोचक कहानी है जो अगली वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर की जाएगी। धन्यवाद।